हेलो गाइस, अभी के टाइम हो रहे हैं 8:10। आज खाएंगे पकौड़ी। देखो अभी अभी सब उठाए, कब सब्जी बनाएंगे, कब खाएंगे, कब काम पे जाएंगे। देखो ठीक है, बनाएगा ना खाना। देखो ठीक है दोस्तों, दिखाते हैं आगे। डाल दिया। दोस्त खाना बन गया, अब खाते हैं। देखिए आगे। ठीक है दोस्तों, खा के मिलते हैं फिर।